हाय फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल ⴅ व्लॉग। फ्रेंड्स, और आप लोग मेरे चैनल में तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, और अगर मुझे आप लोग इंस्टाग्राम फॉलो नहीं कर रहे प्लीज़ फॉलो कर दीजिए, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ वैक्यूम क्लीनर, जो कि कार के लिए है, और मैं परचेस किया हूँ फ्लिपकार्ट से। आप लोग देख सकते हैं ब्रांडिंग। चलिए फ्रेंड्स, इसे अनबॉक्सिंग करते फिर देखते हैं इसके अंदर क्या है। और फ्रेंड्स, इसके अंदर बॉक्स है, और इसका बॉक्स के अंदर सिर्फ एक बिल और जस्ट एक कार्टून, और दिस इज द मेन पैकेट। फ्रेंड्स, चलिए इसके अंदर क्या दिखते हैं। और फ्रेंड्स, ये रहा वैक्यूम क्लीनर। दिस, और इसका वायर, और आपका यूएसबी पोर्ट में इनसाइड हो जाएगा। और एक ये पता क्या है, ये सब साइड उसका माउथ है, ये है, और एक ब्रश, और दिस इज नथिंग मोर एल्स। चलिए फ्रेंड्स, अभी हम लोग यूज़ करके आपको दिखाते हैं कैसे प्रोडक्ट। इट्स टाइम फॉर रिव्यू फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, देखिए, अब मैं इसे यूज़ किया हूँ, जो कि ऐसा उसके अंदर इनसाइड, और एक उसके अंदर एक एयर फिल्टर है, जो कि बहुत ही इजी है यूज़ करना और कॉम्पैक्ट है बहुत। और इसका रिव्यू मैं दे दूंगा आप लोग को। यह सब फिट हो जाता है ऐसा। और ये एक्चुअली इसका ब्रश वाला है, बहुत ही यूज़ करने के लिए इजी है।